हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर शादाब आप सभी लोगों का अपने चैनल हेल्थ नॉलेज चैनल में बहुत स्वागत करता हूं। आज की वीडियो हम बना रहे हैं एक ऐसे टॉपिक पे जो कि आजकल सर्दियों के मौसम में बहुत कॉमन है, बहुत साधारण सी प्रॉब्लम है, बीमारी है। जैसे अब सर्दियाँ चल रही है, जनवरी का मौसम है, तो ज़्यादातर लोगों को, छोटे बच्चों को, बूढ़े बुजुर्ग लोगों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम होना, बलगम छाती में जम जाना, ये प्रॉब्लम आती रहती है। तो आज हमने इसी टॉपिक को चुना है और आज हम आपको बताते हैं कि आयुर्वेद में और आप अपनी रसोई से कैसे इलाज कर सकते हैं। हमने एक सीरीज शुरू की थी जिसमें हमने आपको ये बताया था कि हम आगे से आयुर्वेद की भी कुछ जड़ी बूटियां, औषधियों के बारे में विचार करेंगे, बातें करेंगे, ताकि हमारे सभी दोस्त, सभी दर्शक, सभी हमारे सब्सक्राइबर्स, उनको उन तक ये बहुत अच्छा नुस्खा पहुंच जाए और उनको भी आराम मिले। तो चलिए शुरू करते हैं। बात करते हैं खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और छाती में बलगम बैठना, सिर में दर्द होना और आंखों से पानी आना। बहुत सारे ऐसी प्रॉब्लम्स हैं जो कि सर्दी लगने की वजह से हो सकती हैं, जिसमें नाक का बंद होना, नाक बहना, आंखों से पानी का लगातार चलते रहना, ये कुछ कॉमन सिम्टम्स इसमें देखे जा सकते हैं। तो हम आपको बताते हैं आपकी किचन से एक ऐसी औषधि जो कि आयुर्वेद में बहुत मानी हुई औषधि है और तजुर्बे के बाद ही हम आपके सामने लेकर आए हैं। और उस औषधि का नाम है, वो एक मसाले के तौर पे खाने में प्रयोग होता है, जिसको हम सौंठ कहते हैं। और आप बाजार से सौंठ लेकर आए, थोड़ी सी 10-15 ग्राम आप सौंठ लाएं और आप उसका पाउडर भी मार्केट से डायरेक्ट ला सकते हैं। और उसको आप एक पाव दूध में पकाएं, उस पाउडर को, या उसको जो सौंठ है, सौंठ का टुकड़ा, आप उसको पीस लें और उसको आप एक पाव दूध में पकाएं। जब दूध आधा रह जाए, उस उबल जाए, तो उसको आप हटा छान करके वो दूध आप उसका रात को 1 चम्मच पिए। और कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपका जो ये प्रॉब्लम हो रही थी, बलगम वाली, खांसी वाली, नज़ला, ज़ुकाम और बहुत सारे लक्षण, ये बहुत जल्दी कुछ ही दिनों में बिल्कुल समाप्त हो जाएंगे। तो अगली वीडियो में आपसे फिर मिलेंगे एक नए उत्साह के साथ। और हमारे चैनल हेल्थ नॉलेज चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करिए हमारे चैनल को, ताकि और भी सब लोग हमारे चैनल से फ़ायदा उठा सकें। चलिए अगली वीडियो में आपसे फिर मिलते हैं। थैंक यू सो मच।